यह लड़की बहुत हैरान रह गई जब उसने देखा कि उसका कुत्ता अचानक माँ बिल्ली के पास गया और उसके एक बच्चे को बड़े प्यार से उठाकर ले गया। उसने उसे तुरंत नीचे रखने को कहा, लेकिन वह उसे छोड़ने को तैयार ही नहीं था। उसकी हैरानी तब और बढ़ गई जब कुत्ता फिर से माँ बिल्ली के पास गया और एक और बच्चा उठा लाया, इस बार भी अपने बिस्तर की ओर, जहां पहले से ही उसके 2 पिल्ले सो रहे थे। तभी लड़की को समझ आया कि कुत्ता तो बस माँ बिल्ली को थोड़ा आराम देना चाहता था ताकि वह चैन से सो सके, और इस बीच वह खुद उसके बच्चों की